मैं हूँ शीरो और मेरा नाम है कंटेंट। और जब भी हमारे घर में कुछ भी बनता है तो मुझे सबसे पहले वो चाहिए होता है चेक करने के लिए। अभी हमारे घर पे कुछ बन रहा था तो मैंने बोला मुझे चाहिए आटा, और अब मैं खा रहा हूँ आटा। और जो चैनल सब्सक्राइब नहीं करेगा उसे पड़ेगा चाटा। ये था एक मजाक, और इसको मजाक में बिल्कुल मत लेना, ये सीरियस वाला मजाक है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही तुम मुझे सब्सक्राइब करोगे, मैं हूँ एक कंटेंट और मैं कुछ ना कुछ नए वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। मेरी शक्ल देख के तुम्हें बिल्कुल तरस नहीं आता? ये देखो ध्यान से, मेरी शक्ल देख के सब्सक्राइब कर दो।